Hello guys, subscribe my channel and press the bell icon for new videos. Thank you. बहुत बहुत स्वागत है आप सभी को मेरे चैनल में। और आज हम कुछ अनबॉक्सिंग लाए हैं, कुछ एक ऑक्स केबल का। ठीक है, तो बेसिकली एक बोट का ऑक्स केबल है जो बहुत ही अच्छा क्वालिटी का और मुझे बहुत ही कम दाम में डील मुझे मिला है। तो इसी बारे में बात करने के लिए मैंने सोचा कि वीडियो बनानी चाहिए। ठीक है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। देख सकते हैं पेटीएम मॉल की पैकेजिंग है पूरा। यहाँ पर तो प्राइस कहीं पर भी मेंशन नहीं है, लेकिन फिर भी मैं ट्राई करूँगा दिखाने की। नो, यहाँ पर प्राइस कहीं पर भी मेंशन नहीं है। ठीक है, बंडल मुझे एक बिल मिला, देख सकते हैं। अब 340 लिखा है। ठीक है, लेकिन आप सोच नहीं सकते कि मुझे कितना कम दाम में मिला है। ये सिर्फ मुझे 140 का मिला है, क्योंकि पेटीएम मॉल पे एक ऑफ़र चल रही है कि आप पर मंथ 200 रुपीज़ सेव कर सकते हैं किसी भी प्रोडक्ट के ऊपर। उसका प्राइस मिनिमम 299 रुपीज़ होनी चाहिए। ठीक है, तो आप सभी को ये बात पता है, बहुत सारे चैनल ये सब के लिए वीडियो बनाते हैं। मेरा उससे रिलेटेड कोई ये वीडियो नहीं है, मैं बस इस डील को आपको दिखाना चाहता हूँ। ये हेडफोन कितना, ऑक्स केबल कितना अच्छा है, ये इसी चीज़ को मैं दिखाना चाहता हूँ आप सभी को। देख लीजिए, ये बेसिकली जो पैकेजिंग है। ठीक है, तो बहुत ही खूबसूरत है। एंड तो चलिए इसे कट करते हैं और देखते हैं इसका क्वालिटी कैसा है। मैं इस ऑक्स के जो बहुत सारे रिव्यू दिखा था, सब लोग कह रहे हैं कि बहुत अच्छा है, तो मैं भी खुद इसको चेक करने जा रहा हूँ। मैं भी एक्साइटेड हूँ, क्योंकि डील मुझे इतना कम दाम में मिला है, मैं इसीलिए ज़्यादा एक्साइटेड हूँ। सच में इसका अभी तक तो फर्स्ट इम्प्रेशन है, बिना अनबॉक्सिंग किए मुझे बहुत अच्छा लग रहा है। तो आगे देखते हैं। इन सब चीज़ों की पैकेजिंग जो है ना, उतना अच्छा नहीं है। तो मुझे लगता है किसी और तरीके से मुझे इसको खोलना पड़ेगा। चलिए देखते हैं, ऐसे खुल रहा है। ये केबल सच में नाइस है यार, सच में बहुत अच्छी है केबल की क्वालिटी, सो नाइस। देखिए, अच्छा है। यस, तो गोल्ड प्लेटेड है ये सभी, और इसका क्वालिटी भी बहुत अच्छा है। तो बस आज के लिए इतना ही था वीडियो। और इसकी अगर रिव्यू आप लोग देखना चाहते हैं तो मैं इसके लिए अलग से एक वीडियो बनाना चाहता हूँ। ठीक है, तो तब तक के लिए बाय। सब खुश रहिए और खुशी बांटते रहिए। चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में।
बाय, टेक केयर।